आस्था कैंडी सिरप। इस सिरप को किस तरह की खांसी में देते हैं? ये सिरप मैनकाइंड कंपनी का आता है। 100 ml का ये पैक मेरे पास है। इसकी कीमत होती है 102 रुपये। समय के अनुसार कीमत थोड़ी बढ़ भी जाती है। इसको जब लेते हैं, अगर किसी को सूखी खांसी होती है, दसके वाली खांसी, उसमें सिरप को लेने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। यह खांसी के साथ साथ छींकें आती है, नाक बहता है, आँखों से पानी आता है, इन सब प्रॉब्लम में भी इस सिरप को लेने से बहुत फ़ायदा मिलता है। एक एडल्ट व्यक्ति इसको 10-10 ml दिन में 2 बार ले सकता है।